एक शांत गांव में एक छोटी नीली चिड़िया सभी अन्य पक्षियों से ऊंचा उड़ना सीखना चाहती थी। हर सुबह वह अपने पंखों को फड़फड़ाने का अभ्यास करती थी, लेकिन वह बार बार गिरती रही। एक दिन जंगल में एक तूफान आया और सभी पक्षी छिप गए, सिवाय छोटी नीली चिड़िया के। उसने अपनी सारी हिम्मत जुटाई और तेज हवा में छलांग लगाई, और अचानक यह पहले से कहीं अधिक ऊपर उठ गया। वह तूफान जिससे हर कोई डरता था, हवा बन गया जिसने उसे आकाश में उठा लिया।